करें इसका बात ना खाता कर अरे इसका बात ना Okay.
ನಾವು ಲಕ್ಷ್ಯ ತಸಡೆ ಫಾರ್ ಫಸ್ಟ್ ಒನ್ ದಿಸ್ ಬಿ ವಿಲ್ ಬಿ ರೋಟೇಟಿಂಗ್ ಅರೆ ಎಸ್ ಒನ್ ಅಂಡ್ ಟಿ ವಿಲ್ ಬಿ ದೇರ್ ಓನ್ ಸೊ 4 ಬಿ ಸ್ಕ್ವೇರ್ ಪ್ಲಸ್ ಬಿ ಸ್ಕ್ವೇರ್ ನೌ ಇಫ್ ಐ ಟೇಕ್ ಕೊಡಿ ಕೊಡಿ ಗೆ ಮಲ್ಟಿ ಕಿತಿ ಫಾರ್ ಸ್ಕ್ವೇರ್ ಅವರ್ಸ್ ನೌ ಐ ಆಮ್ ನಾಟ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ಚೇಂಜ್ ದ ಮೈಕ್ ಪೊಸಿಷನ್ ಇಸ್ ದಟ್ ಕ್ಲಿಯರ್ ಇಸ್ ಇಟ್ ಆಡಿಬಲ್ हेलो इक्वल हेलो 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 माइक चेक हेलो 1 2 3 1 1 2 3 माइक चेक हेलो हेलो ओके अब चेंज नहीं करना आसस कर रहा था हां आफ्टर सम टाइम यू विल स्टार्ट द फॉर द Now this A is moving, na? That's the 4 L square plus P square, P O B, okay? And now one will be 4 L square plus B square. That will be like this. 4 L square plus B square, okay? So second will be M by 12. Keep with you. 4 L square plus B square. And third one will be m by 12 4 I think 4 n square plus b square yeah 4 n square plus b square no problem that is correct that is about confusing so this note down here this is first one this is second one and this is third okay is that clear Today I am having some book with me, so that will help. We will try to solve some problems. That's right, you know. Because till Monday I will not give you any different sheet. We will try to solve the problems. I think you are the revision officer, then, na? So today maybe I will start with you. Okay. Some points, maybe. But what happens? If from today I will start your revision, then my 3 days will go off. And then we have to manage those 3 days. And my plan will be to get disturbed. It's okay. We'll see. Let us see what happens. Anyhow, I am ahead. Then that match. So when sir will come once again, that's okay. That's all. Okay. So first of all, everything I have given to you, na? Everything for me. Is that over? हाँ 40 बिहेव कंप्लीट दैट्स दैट्स इनफ नो प्रॉब्लम डोंट टेक टेंशन सो नाउ एज द मैटर ऑफ डिस्कशन आई थिंक यस्टरडे आई स्टार्टेड विद रोलिंग एंड ऑल बट आई थिंक यू शुड हैव सम प्रैक्टिस आल्सो सो दैट विल कंटिन्यू बिकॉज़ टॉर्क इज आल्सो देयर यस्टरडे आई जस्ट फॉरगॉट टू स्टार्ट विद टॉर्क एक्चुअली दैट इज आल्सो अ बस कंसेप्ट टॉर्क It is depending on the cross border. Okay, so today I will stop here for the moment of inertia calculation. That rolling and rotational that formula are there, keep with you. Once again, we are going to use them. That is the just matter. And now today we will have first overview. What is meant by the torque? I will explain you what is meant by the cross border. And after that, if the time permits me, then I will start with the revision of center of mass. That will be important for your test on Thursday. Anna, shall we start? So first, 10 to 15 minutes, I will discuss with you about the very new term for you, that is the torque. Okay? Shall I start? Okay, we can switch on the fan. I am now stable. So you may switch on the fan. Will you? Fine. Muscle number seven. Upside, हाँ ठीक 1 2 3 4 yes बस that's all fine fine हाँ now this is moving on this so बेटा you have seen linear motion
ऑप्शन ऑफ स्ट्रेट लाइन कर भी लिए हैं एवरीथिंग प्रोजेक्ट टाइप सर्कुलर मोशन आल्सो है ना ना इट इज टाइम टू डिफरेंशिएट मींस नॉट डिफरेंशिएट नॉट दैट मैथमेटिकली टू डिफरेंशिएट बिटवीन देम सो देयर आर सम पॉइंट्स दैट वी टू कीप इन है ना ओके सर ओके सो टुडे एट फर्स्ट वी विल ट्राई टू लुक ऑन दोस पॉइंट्स ओके सो इफ यू टेक अ लीनियर मोशन First you take mass, है ना? Mass of the body. What is meant by the mass of the body? Do you know? Can anybody tell me? What is meant by the mass of the body? You will have your own mass. I will have my own mass. This cluster will have its own mass. They vary. They are not same, isn't it? So why they are not same? And what are the differences? Or how? We can define the mass. You would have defined it in the laws of motion and all. Mass is the measure of inertia of the body. So mass can be measure of inertia. Now this inertia is different. The moment of inertia is inertia means ability, so tendency of the body not to change. Its position till any external force is acted on the body. That is the first law of motion. Everybody tries to keep or maintain its steady state, that is the state of rest or uniform motion, unless it is acted upon by external unbalanced force. That's all. So, in easy language, I can explain. किसी भी body को खुद से अपना position change करने का capacity नहीं रहती, वो करती नहीं. Body will not change its position on its own. हाँ, not living. You may change your position. यहाँ से यहाँ उतर गए. गैस मॉलिक्यूल यस एक है उनको नहीं पकड़ रिजिड बॉडी अभी समझेगा अभी बीच बीच में आप ऐसा घुमा देंगे तो रिजिड बॉडी इसलिए हमने वी हैव डिफाइंड तो जो जो रिजिड बॉडी आप पकड़ गए उसमें जब तक आप एक्सटर्नल फोर्स नहीं डालते एक्सटर्नल इंटरनल नहीं बोलो नहीं तो गैस गैस मॉलिक्यूल्स है उनके अंदर में ऐसा ऐसा करते रहेंगे दे विल अप्लाई फोर्स ऑन ईच अदर एंड सो And lastly, they will apply the force on the wall of the tank in the rear sir. Water is there in the tank. So water will apply the force on the wall of the tank. Yes, sir. But if that is not the tank, it is a solid cylinder. So there is no matter, no way of applying force on that outer surface. Nothing. Because they are not moving. Getting my point. So wo cylinder ke liye internal force zero rahega. Agar usme gas hai, to internal force zero nahi rahega. तो उसके लिए अलग सा ट्रीटमेंट है इसके लिए अलग सा ट्रीटमेंट तो इसके लिए हम बोल रहे हैं इसमें इंटरनल फोर्स हम नहीं दे सो फॉर लाइक दिस बॉडी व्हाट वाज माय स्टार्टिंग पॉइंट आई जस्ट फॉरगेट आई फॉरगॉट माय पॉइंट पैसा इनर्जी नॉट टू चेंज इट्स स्टेट ऑफ रेस्ट और ऑफ यूनिफॉर्म मोशन तब तक अंडरस्टैंड इट इज एक्टेड अपॉन बाय एक्सटर्नल तो इसको ऐसा रखा सीधा सीधी बात जब तक मैं इसको ऐसे पकड़ के एक घंटा दो घंटा तीन घंटा एक दिन दो दिन तीन दिन एक मंथ एक साल कुछ प्रॉब्लम अगर मैंने इसको डिस्प्लेस किया मैंने सो आई हैव अप्लाइड द एक्सटर्नल फोर्स ओके इसको बोलते हैं इनर्शिया ऑफ पोजीशन इतना नहीं होता दूसरा होता है बॉडी ट्राइज टू मेंटेन इट्स स्टेट ऑफ रेस्ट बोल दिया और ऑफ यूनिफॉर्म मोशन तो कोई भी बॉडी यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है निग्लेक्टिंग फ्रिक्शनल और एनी रेजिस्टिव फोर्स चल रहा है तो चलते ही रहेगा कार को ब्रेक नहीं लगाओगे और एकदम रोड स्मूथ है तो आपको समझता है कार रुकता नहीं ऑफ कोर्स देयर इज अ फ्रिक्शन बिटवीन टायर्स एंड रोड सो आफ्टर सम टाइम इट इज गोइंग टू बी स्टॉप दैट इज द यूनिवर्सल ट्रुथ आई नो दैट सो आइडियल कार
பண்ணி போறீங்க ஐடியா கார் செத்துறே ஐ நாட் ஐ ட்ரைங் டு பிரேக் கார் வில் நாட் ஸ்டாப் திஸ் இஸ் செகண்ட் திஸ் இஸ் கால்ட் இனர்ஜி ஆஃப் மோஷன் तो मोशन मोशन में क्या आता है वेलोसिटी आता है तो वेलोसिटी को क्या क्या होता है मैग्नीट्यूड एंड स्पीड तो अगर इफ यू आर नॉट अप्लाइंग द फोर्स स्पीड ऑफ द बॉडी विल नॉट इंक्रीज और डिक्रीज दोनों में डिफरेंट फोर्स होते हैं इंक्रीज करने के लिए पुश करते हैं डिक्रीज करने के लिए पुल करते हैं है ना अरे सॉ इंक्रीज करने के लिए एक्सेलरेट करते हैं डिक्रीज करने के लिए रिटार्ड हो गया ये बन गया और वेलोसिटी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड स्पीड अभी डायरेक्शन देखते हो बॉडी ऐसे चल ऐसे बीच में घूम रही इज द बॉडी इन मोशन नो इफ द बॉडी इज मूविंग अलोंग द स्ट्रेट पाथ इट विल ट्राई टू मूव अलोंग द स्ट्रेट पाथ दैट इज व्हाई क्रिकेट डर बैट्समैन इज हियर बॉलर बॉलर ने बॉल फेंक है हां वो आएगा ये नहीं मारेगा तो किधर जाएगा पीछे जाएगा है ना कोई नहीं है तो पीछे जाते रहे अभी क्या करता है बैट्समैन बैट्समैन बीच में तो क्या करता है उसको बैट्समैन गिव्स सम फोर्स सच दैट द डायरेक्शन ऑफ द वेलोसिटी ऑफ दैट बॉल चेंज मैग्नीट्यूड का तो कुछ मैं बोलता नहीं हूँ जितना है वो क्या वो कैलकुलेशन की बात में आएगा कोलिजन होता है अगर वो इलास्टिक है तो अलग हो जाएगा इफ इट इज इनलास्टिक इफ इट इज परफेक्टली इनलास्टिक बैट घुमाएगा बैट के बीच में बॉल जाके बैठेगा ये कैसे इसमें तीन में से एक के साथ इट इट इज ही इज गिविंग ऑल ही बैट्समैन इज गिविंग क्या कर रहा है ही विल बी गिविंग द डायरेक्शन टू द तो बॉल ने कब डायरेक्शन चेंज किया एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करके अरे ऐसा सो दैट इज कॉल्ड द इनर्सी ऑफ वेलोसिटी तो ये सब चीजें हैं वो लीनियर मोशन है सो फॉर रोटेशनल मोशन ये मास जो होता है मास इज द मेजर ऑफ इनर्जी ऑफ द बॉडी यहां पे मास कैन बी रिप्लेस्ड बाय कैलकुलेटिंग व्हाट सो व्हाट एवर द रोल mass is having in the linear motion the same role will be played by the moment of inertia in rotational motion getting my point so yahan pe m aa gaya to yahan pe mr square aa gaya matlab aaya hai na are so getting my point yahan pe body ko hota hai linear velocity yahan pe to body rotate karta hai to body ko kya hota hai linear velocity hota hai yahan pe kya bol gaya linear velocity yahan pe kya hota hai ना यहाँ पर बॉडी को लीनियर एक्सेलरेशन होता है यहाँ पर बॉडी को होता है एंगुलर एक्सेलरेशन अब ओके ये हो गया अभी जो हम पढ़ने जा रहे इफ आई हैव टू गिव ट्रांसलेशनल मोशन टू द बॉडी और इफ आई हैव टू जस्ट डिस्प्लेस द बॉडी कितने फोर्स लगेगा हाउ मेनी मिनिमम फोर्सेस आर रिक्वायर्ड टू डिस्प्लेस अ बॉडी मिनिमम अरे वन ओनली है ना मोर देन वन नो प्रॉब्लम इफ टू फोर्सेस आर देयर नो प्रॉब्लम रिजल्टेंट थ्री आर देयर नो प्रॉब्लम रिजल्टेंट मिनिमम एक तो चाहिए अरे सो अरे बॉडी को रोटेट कर हां बेटा क्या करना है रोटेट कर हाउ मेनी आर द मिनिमम फोर्सेस Now, keep always in your mind. If I have to rotate, मेरे को body को rotate करना है, तो minimum force कितना लगेगा? दो लगेगा. तो ये matter थोड़ा गंभीर हो गया. Serious matter. कैसे करेंगे? कुछ नहीं. Rod ले हम, हैं? आज कुछ लिखने की बात नहीं. दो तीन दिन आपने बहुत काम किया. आ जा रहा. मूवी देखने. आपने इसको ऐसे किया
ऐसा नहीं, जिसको रोटेट करना है तो वी हैव टू अप्लाई मिनिमम, मिनिमम मींस मिनिमम मैक्सिमम टू ऑफ दिस डायरेक्शन, ऐसा मतलब यहां से इसको उठाएंगे उसी टाइम इसको यहां से ओके तो पैर बन गया, तो इसको बोलते हैं कपल। क्या बोलते हैं? कपल पैर इक्वल है अपोजिट। ओके कपल हम हस्बैंड वाइफ को बोलते हैं ना, वन इज मेल वन इज फीमेल, वन इज टू टॉप ही सेम इक्वल है अपोजिट, बोथ आर इक्वल, वन इज मेल एंड अदर इज फीमेल। ओके चार्जेस, वन इज पॉजिटिव वन इज नेगेटिव, फोर्स वन इज नॉर्थ वन इज साउथ, ये सब है, ये सब का काम ऐसे ही पॉजिटिव का एक काम है उसके उल्टा किसका काम है? नेगेटिव चार्ज का काम है ये सब। तो यहाँ पे भी एक फोर्स क्या कर रहा है इस डायरेक्शन में, दूसरा इसीलिए उसको पैर कपल। ओके सो हियर इंद्रो हैव यू अंडरस्टूड दिस? सो व्हेनेवर आई एम डिस्कसिंग एफ, एफ इज यू नेम फोर्स इन द लीनियर मोशन in the rotational motion, it is not sufficient to discuss only about the force because it is a couple, two forces are there. So I can define couple as two equal and opposite forces acting at two different points of the body. They constitute a couple. Kya bolega? Two equal and opposite forces acting on a body on two different points. Two different points is very important. एक ही point पे करेगा तो क्या हो जाएगा? Equal opposite. Body move ही नहीं करेगा. Resultant force will be zero. Yes or no? So two equal and opposite forces acting at two different points of the body. They form a couple. Understood? So now you will ask me, sir, then what is the torque? Torque. तो torque को बोलते हैं मोमेंट ऑफ फोर्स। क्या होते हैं? मोमेंट ऑफ फोर्स। इसको ही कपल ही बोलते हैं, मोमेंट ऑफ कपल। ओके सो दैट इज, सो इन ऑर्डर टू डिफाइन द टॉर्क वी व्हेन स्टार्ट मेकिंग द डेफिनेशन ऑफ टॉर्क ओनली द सफिशिएंट कंडीशन इज टू गेट द आइडिया अबाउट व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर दैट for you people that is very sufficient. Okay to talk kaise banta hai talk isme ki hai aaj ke liye itna hi talk likhte samay hum likhte hain talk kya likhte hain talk talk is talk is equal okay isko kaise aata hai talk hota hai aapka cross product of r and टॉर्क कैसे डिफाइन करते हैं? R क्रॉस F. ओके व्हाट इज R? R इज द पोजीशन वेक्टर एंड F इज द फोर्स वेक्टर। R को क्या बोलेंगे हम? पोजीशन वेक्टर। तो F क्या बोलेंगे? फोर्स। दोनों के वेक्टर है तो क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं ना बेटा। तो एक पॉइंट लेता हूं, ये मेरा वाई है, दिस इज माय सॉरी ये मेरा एक्स है, वाई है, इसका पॉइंट कितना बन जाएगा? एक्स कॉमा वाई। पोजीशन वेक्टर कितना बन जाएगा बेटा? आर यस और नो? आर कितना बन जाएगा बेटा बोलिए? एक्स इनटू वाई कैप प्लस वाई इनटू जे कैप। यस नो? तो क्या मैं लिख सकता हूं? आर इंटीग्रेट। सपोज सपोज आर मतलब क्या है? पोजीशन वेक्टर ऑफ द बॉडी। पढ़ा है सब वेक्टर है? मैंने नहीं पढ़ा सर। सो
कौन सा फोर्स दिया? एफ। कौन से डायरेक्शन दिया? डायरेक्शन लगाया है ना, बोलो बोलो, हाँ है ना। नाउ यहाँ पे एक्स कॉमा, तो व्हाट इज द एंगल बिटवीन आर एंड एफ, हाउ यू कैन कैलकुलेट दैट? तो मेरा ऐसे कंसेप्ट है, ये बन गया मेरा आर और ये बन गया मेरा एफ, ये बन गया थीटा, है ना। तो भाई हमने लिए यहाँ पे लिखा था, तो आपको मालूम चलेगा, सब सीखा हुआ, जस्ट लिख लीजिए मालूम पड़े। तो रिवीजन के लिए एक सर्कल निकालता हूँ, यहाँ पे ऐसे लिखता हूँ, ऐसे क्लॉकवाइज, यहाँ पे लिखता हूँ आई, यहाँ पे लिखता हूँ जे, ओके, ऐसे। आई जे का मतलब क्या है? आपको मालूम है, इट इज आर, आई कैन, इट इज जे कैन, यहाँ पे ऐसे जाता ना, यहाँ पे बनता आई से जे चले गया तो क्या मिलेगा बोलिए बेटा, के क्या मिलेगा? जे से के में जाओगे तो क्या मिलेगा? आई क्या मिलेगा, है ना। और के से आई में जाओगे तो क्या मिलेगा? जे। ये बन गया, ये तो मालूम है आपको। अब अगर मैं उठता जाओ तो माइनस साइन नहीं लिखा, मतलब क्या, अगर मैं आई जे है ना, जे से आई जाओ, जे से आ, इसके उल्टा मिलेगा, इसको बोलेंगे माइनस, ठीक है। के से जे तक जाऊंगा तो, हाँ बोलिए बेटा, के से जे तक जाओ बोलेगा माइनस, आई क्या मिलेगा बेटा? आई से के जाऊंगा तो हाँ माइनस जी मिलेगा, अरे सर। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सिंपल राइट हैंड थंब रूल, करेक्ट, और ये पाप ऐसे करके सिंपल बात। अगर मैं क्लॉकवाइज घूम रहा हूँ तो रिजल्टेंट आएगा कोई इन, अरे सर। और अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा हूँ तो रिजल्टेंट आएगा कभी आउट। बन गया है, कितना सफिशिएंट है, मतलब इफ इफ एफ आर एंड टाउ आर थ्री वेक्टर्स and if I am defining tau equal to r cross f, then of course tau will be always perpendicular to the plane containing r and f. थोड़ा सा डाइजेस्ट करने के लिए डिफिकल्ट है, कौन सा भी दो वेक्टर दुनिया में, कौन सा भी दो ऐसे कर, कैसे भी लो, ऐसा लो, ऐसा लो, कुछ भी, कैसा लो, नो प्रॉब्लम, ऐसा ही कौन से भी दो वेक्टर, इफ टू वेक्टर्स आते हैं दे आर ऑलवेज इन अ सेम प्लेन, तीसरा नहीं बात है, अगर तीसरा लिया तो बात बनती है, लेकिन कौन सा भी दो लिया कैसे भी करो इसको, ऐसा करो ऐसा करो, एक ही प्लेन बनता है ना, अरे ऐसे दिखता है ना, मतलब ये दो प्लेन है, तो आर और एल का मिला के एक प्लेन बना सकते हैं, अगर ये ऐसे है तो ये प्लेन बन गया, अगर ये ऐसे है तो ये प्लेन बन गया, अरे अगर ये ऐसे है, इधर आर है इधर एफ, तो कहां से कहां जा रहा हूं मैं, आर टू एफ, दिखने के लिए आपको ये दिख रहा है, ये आर है और ये आपको उल्टा दिखेगा ना, हाँ ठीक है, ऐसे ये आर है ये एफ, तो आर से एफ में जाओ, रिजल्ट कहां आएगा, कोई आर गेटिंग में पॉइंट, तो डिपेंडिंग ऑन दिस anywhere I can get the idea, getting, so here if I go from R to F, R cross F, तो ये ऐसा arrow दिखाऊं, मतलब R से F तक जाने, आपका palm ऐसे घुमाओ, तो अब उठा अंदर जा रहा है ना, that is going in, so my torque will be going in this distributed direction of torque, and it will be
perpendicular to R and M. Okay, yes or no? So that will be my stop. Okay, yes or no? Hello, Su. Chetan. Now, while writing, I can have two considerations. इसी को भी आगे लिखे ये बन गया मेरा आर ये बन गया मेरा एन अरे ये सो ये बन गया ठीक है हाँ बेटा लास्ट टू फेलोज प्लीज गो आउट ऑफ द क्लास यस बेटा गो फास्ट वॉश योर फेस इंस्टेंट कम जरा चक्कर मारो आराम से झोंक भी दी डायरेक्ट बिंदा झोंकता रहो बाइकॉट Oh yeah.
ठीक है, प्रिंट इट, आई गो दैट क्लास. Now he will ask me, sir, now you have told about one force, na? So what is about another force? Huh. So while defining the torque, magnitude of the torque, we will define such that couple, it is a product of either force and perpendicular distance between two forces. Now you have got the idea why I have this either force and perpendicular distance between the two forces. Okay, so shall we go for calculating that? Okay, let's start. Yes. So one by one we have to go one step ahead.
any rod is given to you, huh? Rod of a woman. Okay. I have to move this rod. Rotate, not move. I have to rotate this rod. Suppose this is the axis of rotation. This at the center. The rod will move like clockwise or anti-clockwise. Okay? Hurry, sir. So I am moving the rod in the clockwise. In order to move the rod in the clockwise direction, I have to give the force. It go up with the air. It go. थोड़ा बड़ा बताओ बेटा, जितना एंगल ये F इस लेंथ से करेगा, है ना, उतना ही एंगल ये F इस लेंथ से करेगा. टू पैरेलल लाइंस कट बाय द ट्रांसवर्स अल्टरनेट एंगल्स बेटा. ये ऐसे सीखो, तुम्हें कैसे सीखना है हमारा से सीखो अल्टरनेट एंगल्स. Now I'm going to take about this force. Only one force will. Okay. P A A पर क्या? R कौन सा बनेगा बेटा? ये R बनेगा. अरे जो length है, उतना magnitude and यहाँ से जाएगा ना, तो वो direction. Getting my point? तो इसको थोड़ा बड़ा, आपको समझ नहीं आ रहा, थोड़ा ऐसा बड़ा. अब ये बन गया F, ये बन गया अरे सो, ये क्या बन गया? ओके, तो इस फिगर से पूरा नहीं समझ, तो मैं टॉर्क कैसे लिखूंगा? मैग्नीट्यूड ऑफ द टॉर्क, हाँ बोलिए, F इनटू R परपेंडिकुलर, मतलब किस कैसे तो F इनटू R साइन थीटा. या F क्या बन गया? आइदर फोर्स. आइदर का मतलब क्या? एनी वन ऑफ द फोर्स. तो है ना, उसमें से एक ही लेने का, दो लेने का नहीं, क्योंकि वो एक दूसरे को सपोर्ट नहीं और अपोजिट भी है. दोनों लेने का, हाँ, डोंट डू दैट मिस्टेक. नेम हो वन एंड आर साइन थीटा इज द परपेंडिकुलर कंपोनेंट ऑफ आर. क्या मैं लिख सकता हूँ परपेंडिकुलर कंपोनेंट? यस, ये आर बन गया. ओके, है ना, तो यहाँ पे ये बन जाएगा. ये क्या बन जाएगा? R sin theta. Hey, sorry. Oh, this is not sin. Okay, yes, my friend. क्या हो गया आपका? थोड़ा busy हो गया सर ना? धूप का लग रहा है, धूप लग. हाँ, ठीक है ना? और ना? ये तो theta पूरा था बाप. हाँ, ये तो theta. ये B. ये theta no. This will be 90 minus theta. Right? Yes. So this will be R sin theta. Are you getting my point? Okay. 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 Getting my point? So this will be R parallel. R perpendicular. Got my point? So of course this will be R side. Okay. Yeah, horizontal side ha perpendicular component nahi hai. I know that. What I know? Yeah, horizontal parallel. But apart kona si perpendicular manto hai? Yathi si manto hai? No. We are dealing with force. And force is perpendicular to this. And this is parallel to this. So that's why this is perpendicular to force. Now, got the point. Okay. So this is R sin. That's why we have got it. So now this is either force. Okay. Now instead of writing perpendicular component, we will write the perpendicular distance between two forces. What we call it as? Either the force multiplied by the perpendicular distance between the two forces.
व्हाट माय पॉइंट. तो इसको ऐसे नहीं डायरेक्ट नहीं कर रहा है, ये किया 2 न्यूटन, ये 3 मीटर, 3 टू द 6, 6 न्यूटन मीटर विद द टॉप सर. एक आएगा हाथ ऐसा और कुछ वो बस सब ऐसा ऐसे नहीं होगा. ओके क्या हो जाएगा, ठीक है दिया है ना सर, नो प्रॉब्लम. ऐसे दिया है ये 3 मीटर है, ये 2 न्यूटन है, नो प्रॉब्लम. तो पहले एंगल कैलकुलेट करो, सपोज ये 30 डिग्री है तो ये कितना बन जाएगा 3 sin 30, 3/2 मल्टीप्लाई बाय 2, ये 3 न्यूटन मीटर आएगा टॉप. समझ गए? और यस अगर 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 इसको पहले तो क्या करो, इसको सीखा लिखने से चाहे इसको भी दिखाओ तो आपको समझ में ये थीटा है, इसीलिए वो भी चाहिए है ना. रिया अंडरस्टूड, रिचा साक्षी, सिद्धि अंडरस्टूड, प्राची श्लोक, अभी रुद्रतेज, अरागर, अक्षय, सिद्धार्थ एक्टिव मेंबर है, तो उसका दिखना कौन होगा ऑनलाइन एक्टिव मेंबर हो सकता है, तो एक तो सकता और सीख सकता है, यदि छुपा लेना है तो अक्षय पास अक्षय होते हैं अजय वो रुद्र देश ने वक्त की स्लो रुद्र देश दे टेक इट फॉर ग्रांटेड चेतन हमारे सर जितना कैसा देता है आता गुरु करा आता एब्सेंट ड्रॉप करा ओपन चैलेंज और चलो फटाफट. Now, send on us tomorrow, Aisha, because I am in the mood of teaching now this ahead. Okay, sir. What are you doing? So, what are you doing? So, we guess one thing. What will be case one? Case one. Theta is equal to zero. Simple question. If theta is equal to 0, Richa, then what will be value of sin theta? Nobody will speak. Richa, stand up now. I will ask you some question. Yes. If theta is 0, what will be value of sin theta? Sin 0. Sin 0 kitna ka hoga? Sin 0 ki value kitna? Sin 0 kitna aata hai? 0. Cos 0, 1. Sin 90, 1. Cos 90, 0. Thoda sa value ka. हां 0 30 45 60 एंड 90 ये सब वैल्यू आपको रखने हैं. कितना आता है 0 1/2 1/√2 √3/2 एंड 1 हो गया. उसको उल्टा करो 1 √3/2 1/√2 1/2 एंड 0. ओके थीटा 0 सो sin थीटा विल बी 0 है ना. therefore tau कितना है बेटा 0 f into r sin 0 sin 0 0 हाँ. in this case motion is called purely translational. It is called as purely translational. हाँ बेटा यहाँ पे घूमेगा कैसे, ये भी यहाँ पे लिख दो घूमेगा कैसे ऐसे. उसको आइडिया और उसको दिखा ना ओमेगा ऐसे दिखा. और उसका टॉप कहाँ जाएगा, टॉप विल बी गोइंग इन, टॉप विल बी गोइंग इन.
नहीं गोइंग इन है कमिंग आउट आर पास है ना आर पास है आर एस एस आर पास है ना देन हाँ आर साइन दीजिए ना ये ऐसे हो रहा है ना हाँ ये गोइंग ये आर और एफ आर पास आर पास ये ऐसा आर पास करेक्ट ये कहाँ से पता किया रोटेशन सेंस ऑफ रोटेशन फिर ऐसे ऐसे घुमा इन्हीं और उल्टा कर दूंगा ये है पूछिए किया तो हाँ वर्ड बाय पॉइंट समझ गए कोई नहीं उल्टा किया तो सुनिए इसको लेस कभी स्ट्रास्ट ओके तो यहाँ पे एक लिखना पड़ता है आपको जी यहाँ पे ट्रांसलेशन मोशन है तो एफ विल नॉट इक्वल टू जीरो टोटल फोर्स एक्टिंग ऑन द बॉडी विल नॉट बी जीरो लेकिन तो इसको एक ऐसा एफ नेट बोल एफ नेट इज नॉट इक्वल टू बट टाउ नेट नेट टॉ विल बी ओके इट्स वेरी इंपॉर्टेंट और आपने सिक्स सेवन में सीखा था ना लोड एंड पलक्रम अरे सॉ सी सॉ बॉटल ओपनर स्टेपलर कैंची मशीन्स है ना क्या बोलते हैं उसको कुछ तो था आई हैव ओनली टॉट इन योर फाउंडेशन क्लास एंड आई हैव टॉट देम इन सिक्स क्लास यू कांट बिलीव दिस इज दे आर फ्रॉम सम ऑफ देम देन फ्रॉम आर फ्रॉम फाउंडेशन बैच उनको फाउंडेशन नहीं सीखा है अभी नहीं आंसर दे देंगे प्रॉब्लम आ जाएगी हाँ जिसमें नहीं आ जाएगी हमारे आपको कुछ है ठीक है जो कुछ बोलने से इनको तो हमने पता है तो बोलना चाहिए अभी हाँ बेटा जोड़ा एंड पलकरा चलो ये समझिए बेटा हाँ गो फॉर केस टू फटाफट करेंगे केस चलो Case 2, what will be that? Yes, don't speak. I can get your voice. I can recognize you. इसको थोड़ा साधा नहीं भी. हाँ, case 2 कितना है बेटा? Theta 0 किया. अबे anti parallel करते हैं. क्या हो गया? Anti parallel case क्या हो गया? Sin pi. कुछ नहीं है यार याद रखा वैल्यू आपने समझ लिया जीरो देन वन बाई टू वन बाई टू टू थ्री बाई टू फोर आया ना अब यहाँ से फिर से आगे चलाओ तो साइन पाई आ जाए जीरो साइन फंक्शन विल रिपीट इट्स वैल्यू आफ्टर ईच पार ऐसे नहीं मालूम है तो नहीं जैसा साइन में निकला मैंने हाँ बेटा इसका आधा करो यहाँ पे लिखो जीरो यहाँ पे लिखो पाई बाई टू ये बनेगा पाई ये बनेगा थ्री पाई बाई टू ये बनेगा टू पाई ओके साइन जीरो आ गया जीरो साइन पाई बाई टू आ गया वन वन मतलब ये वैल्यू को वन साइन पाई साइन थ्री पाई बाई टू माइनस वन साइन टू पाई ऐसे ही चल रही है साइन पाई साइन टू पाई थ्री पाई फोर पाई और एन पाई बी कॉस पाई इसमें उल्टा है कॉस पाई माइनस वन आता है ना बिकॉज इट स्टार्ट फ्रॉम हियर कॉस जीरो वन आता है फिर से नो वन आएगा हाँ कब आएगा कब बनाएगा टू पाई के बाद वन आएगा ना फिर यहाँ पे बना दिया ऐसे जाएगा यहाँ से पूरा करेगा और बाद में बनाएगा ऊपर को फिर से बनाएगा फाइव कितना है माइनस फाइव
अरे सर दैट्स ऑल सो इफ थीटा इज इक्वल टू पाई यही आया इंप्लाइज साइन थीटा इज इक्वल टू जीरो इससे क्या हो जाएगा टाउ इज इक्वल टू जीरो सो सेम ठीक है दोनों की सो एफ नेट विल बी हाँ एफ नेट विल बी नॉट इक्वल टू जीरो टाउ नेट विल बी ऑफ कोर्स जीरो ये भी क्या बन जाएगी प्योरली ट्रांसलेशनल सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस प्योरली ट्रांसलेशनल प्योरली रोटेशनल रोटेशनल एंड ट्रांसलेशनल हां बता दे टाइम कितना बचा 25 मिनट्स आर रिमेनिंग ओके गुड वेरी नाइस पहला एग्जांपल लेते हैं टाउ is 0 kab aayega force and r are in the same okay ye rod hai dikh raha hai sabko ye sabko maine r diya isi direction mein maine f ko diya okay isi direction अरे तो ये रोटेट नहीं हो सकता इट मे मूव इट कैन मूव ओके अरे अगर ये फोर्स और ये फोर्स सेम है तो इट विल नॉट फोर्सेस आर सेम इट विल नॉट ओके सपोज नाइनटी बन गया कौन सा भी थीटा हो ओके नाउ व्हाट विल हैपन व्हाट विल हैपन That is one of the maximum value.
top will be maximum. Okay? Minimum ka bhai beta? Minimum 0, 5 by 2, 5, 3, 5. Hai na? Minus will be minimum na? Haan, idu peak value vastha. Aithega. Ek vaste 0. Okay. Ek vaste maximum. Plus 1. Okay? And ek vaste minimum. Okay? So case ha. 4. एक काय के सांगतो मला हे दिले गेले मी कधी बघा जरा मॅथ्स मध्ये बेसिक मॅथ्स मध्ये आलं बघा माइनस 1 लेस देन इक्वल टू साइन थीटा लेस देन इक्वल टू प्लस 1 अरे सॉरी कॉस 1 कॉस माइनस 1 लेस देन इक्वल टू कॉस थीटा लेस देन इक्वल टू प्लस 1 प्लस लेस इक्वल दिस इज कॉल्ड द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ साइन थीटा दिस इज कॉल्ड द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ कॉस दिस इज कॉल्ड द मिनिमम वैल्यू ऑफ साइन थीटा दिस इज कॉल्ड द मिनिमम वैल्यू ऑफ It has its own attributes. Okay. Aligo beta, theta is equal to 3 pi by 2. So sine 3 pi by 2 kitna aayega? Minus 1. So tau will be r minus r. So tau will be minimum. So tau minimum kab aayega? 3 pi. मैक्सिमम कब आएगा 5 0 कब आएगा 100 पाई और n अंडरस्टूड एवरीबॉडी और द आईडिया राइट चल लो प्रैक्टिस चलिए नहीं ये नहीं पूछा उसे बोली सटी चलिए क्या प्रैक्टिस दूंगा अच्छा पास हो गया We will start serving special. जो मैंने आपको लिख के दिया है ना वो वहां पे फिट नहीं मिल एक बॉडी लिया तो उधर फिट मिल है ना सी एफ ने इज इक्वल टू जीरो एंड टाउ ने इज इक्वल टू जीरो मतलब क्या है ना हाँ बोला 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 अरे नो फोर्स एक्टिव ऑन द बॉडी नो टॉर्क एक्टिव ऑन द बॉडी बॉडी इज एट रेस्ट सेकंड थिंग हाँ सेकंड थिंग क्या है का एफ नॉ एफ ने नॉट इक्वल टू जीरो मतलब नेट फोर्स है बॉडी बट टॉर्क ने इज इक्वल टू इसको क्या बोलते हैं रोटेशन एंड जीरो है प्योरली ट्रांसलेशन है मोशन ओके थर्ड अभी एफ नेट को जीरो दी खाली टाउ ने नॉट इक्वल अभी तो ट्रांसलेशन नहीं है तो वो क्या बनेगा प्योरली रोटेशन रीडिंग में पॉइंट अभी अंडरस्टूड तो क्या है बेटा टाइम ना एफ ने बोला जीरो एंड टाउ ने नॉट इक्वल टू जीरो तो प्योरली
rotational motion. And last one, both are not zero. F net not zero and tau net also not zero. It will be constant motion na? Rotational plus example of each of us. Who will give me example of each of these? Siddharth, pehle se example ke pichhe lo. What is at rest? Second half. Stand up. Yes. Body is moving. Net force is not zero. So if the torque zero hai, the body is moving along the straight line or whatever. Purely rotational, who will give me example? Purely rotational. Yes. Then what it means? Body is rotating but not rolling or making any displacement. It means what? Ek to baat galti hai usme. Wo kya hai? As if the body is rotating, the position of center of mass doesn't change. Then it will be purely rotational. Hai na? Aapko likh ke rakhna padega. Aaj bataye, usse bhul jaoge. Usse likh ke likh sakte ho aap. Kaun sa? The third law. Kya kya hota hai? Purely rotation mein center of mass move nahi karta. Hai? तो ये कौन सा है? हाँ, do you know boomerang? Bruce Lee, otherwise our hero, South Indian, Rajinikanth, है ना? इसे ताकड़ा, है ना? क्या हुआ? अच्छा भाई pain वगैरह से थोड़ा सा उठो, pain क्या होना boomerang, है ना? So if I will be ready, if I move it like moving along a straight line.
mostly we can consider that motion to be rolling motion. Roll. Body will roll. So it will move in straight line, no? And if the center of mass is not moving along a straight line, it is moving along a curve. It means that body is again rolling, but like that. So that motion, I don't have any name, but you can guess how it is moving. Okay? So physics is vast. We have to think accordingly. Let me ask you, have you understood anything? What I thought? No problem. So tomorrow, you have to be ready with all these things, all these stuffs, because it's okay. Fine. How much time do you need? 5 minutes. 5 minutes are there? Let's be delayed. Okay? Have you written this? Yes. Problems on torque and problems on moment of inertia. Soon we will be solved. Now, write down the points on which you have to emphasize as a practice for your major test. Topic name CON, center of mass. Hello. First point, coordinates of center of mass. विदाउट बोर्ड मी तुम्हाला सांगत होतो बघा नोटबुक मध्ये मिळणार कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंटर ऑफ मास. मेथड 1, मी आर मध्ये सांगणार, नंतर एक्स वाय झेड ला तुम्ही लिहून माहिती. आर सी वाय म्हणजे आर सेंटर ऑफ मास कसं लिहिणार बसाय तुम्ही बघा. R, center of mass, correct? How it is? M1 R1 plus M2 R2 plus and so on upon M1 plus M2 plus and so on. Hai na? Method 1. So what will be HCM? M1 X1 plus M2 X2 plus and so on upon M1 plus M2 plus M2. Y, same. Z, same. Okay? That is one. Okay? Method 2. Hey, what else we can say? Rigid words. Rigid, nice, sorry. System of particles. Method 1 la into bracket taka. System of particles. Method 2 for laminar body. Lamina. If you are provided with lamina. Okay, lamina ke liye mass nahi hai. Hai na? क्योंकि क्या लेते हैं सिग्मा लेते हैं सिग्मा इज मास पर यूनिट एरिया पर सर्कल. हां है ना, इसको ऐसे देखो सिग्मा बनता है मास पर यूनिट एरिया. तो मास कितना बन जाएगा सिग्मा इनटू ए है ना. तो एम की जगह लिख सकते हैं सिग्मा ए. तो मैं कैसे लिख सकता हूं सिग्मा सिग्मा वन सिग्मा टू नहीं आएगा क्योंकि बॉडी सेम है उसका सिग्मा भी सेम है. क्या है देखो अभी लिखो फाइनल फॉर्म लिखो सिग्मा a1 r1 प्लस सिग्मा a2 r2 प्लस एंड सो ऑन अपॉन a1 प्लस सिग्मा a2 प्लस एंड सो ऑन. सिग्मा विल बी कैंसिल अरे सो सो लास्ट ये आई थिंक विल बी व्हाट. हां यस हां सेकंड r CUL. हाँ, method 2. इसको क्या बोलते हैं? For lamina. क्या है बेटा? A1X, sorry, A1R1 plus A2R2 plus and so upon A1 plus A2 plus and so. Okay? इसको भी हम तीन टाइप में लिख सकते हैं. A1X1 plus A2X2 plus A3X3 upon A1 plus A2 plus A3.
वाई से जेड से हो गया। अभी निकलते अगले प्रॉब्लम। अगला प्रॉब्लम थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। फाइंडिंग COM ऑफ रेसिडुअल बॉडी। रेसिडुअल बॉडी, रेसिडुअल मतलब बचा हुआ। मेथड थ्री, मेथड वन किसके लिए है? सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स। मेथड टू लैमिनर बॉडी। मेथड थ्री रेसिडुअल बॉडी, मतलब ये एक बॉडी है, इसमें से मैं ये बॉडी को हटा दूं तो ये क्या हो जाएगा? रेसिडुअल बॉडी, है ना? ओके, सो ये ओरिजिनल, इसको बोलते हैं ओरिजिनल, इसको बोलते हैं रिमूव। अरे सर, अगर ये लैमिनर बॉडी तो यही फॉर्मूला यूज करेंगे, अगर ये रेगुलर है तो वो करेंगे। ओके, सो इसमें दो टाइप है। टाइप वन फॉर मैसिव मासेस, फॉर मासेस क्या आएगा? ठीक है, मासेस का अभी नहीं लिखते, उसमें थोड़ा सा आपका भी ये हो जाएगा वो वॉल्यूम। हाँ ठीक है, हाँ इसका ओरिजिनल का मास कितना है? एम। रिमूव का मास एम, तो कैसे लिखेंगे? ए बोलो आर सी वाई कितना आएगा? हाँ ओरिजिनल, हाँ अरे ओरिजिनल वन बोलते हैं उसको, टू ओरिजिनल माइनस रिमूव, ओके अपॉन ओरिजिनल माइनस बी फॉर लैमिनर, लैमिनर बॉडी Thank you.